अरे भैया भैया, ये आप किसका टैटू बना रहे हो? अरे मुन्ना, एक लड़की मेरे पास ब्राज़ील चाहिए, वो भी इनका खुद का फ्लैग बनाने। एक हमारे इंडिया का होता है और ये ब्राज़ील का। अरे वाह भैया, ये तो बहुत ही अच्छा है। हाँ मुन्ना, तेरा भी बनूंगा, देख कितना अच्छा है ये ब्राज़ील का। अरे वाह भैया, ये तो सेम दिख रहा है। हाँ मुन्ना, अभी तो आधा ही हुआ है, पूरा देखना, बहुत ही अच्छा बनेगा। अरे हाँ भैया, ये तो बहुत ही अच्छा बन रहा है। हाँ मुन्ना, अरे वाह भैया, ये तो बहुत ही अच्छा। हाँ मुन्ना, अब देख यहाँ से। ओ भैया वाह, बहुत